अगर एक F1 कार और फाइटर जेट में रेस करवाई जाए तो कौन जीतेगा? अगर आपका भी जवाब है फाइटर जेट तो आप बिल्कुल गलत हो। वह एक F1 कार की टॉप स्पीड रेस के दौरान 372 किलोमीटर पर आवर तक की होती है और ये 0 से 100 की स्पीड सिर्फ सेकंड में अचीव कर लेती है। लेकिन अगर एक फाइटर जेट की टॉप स्पीड के बारे में बात की जाए तो वह उससे 10 गुना ज़्यादा होता है, यानी फाइटर जेट 3500 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ सकता है, जो कि बहुत ज़्यादा है। अब अगर F1 कार और फाइटर जेट में रेस करवाया जाए तो शुरू में F1 कार जल्दी स्पीड पकड़ लेगी अपने हल्के वजन और तगड़े पिकअप की वजह से, लेकिन लॉन्ग डिस्टेंस में फाइटर जेट F1 कार को हवा की तरह पीछे कर देगा।